क्या बनाने जा रहे हैं, स्टेयरकेस वायरिंग यानी जीने की वायरिंग। स्टेयरकेस वायरिंग में एक बल्ब को दो स्थानों से कंट्रोल किया जाता है। ये हो गया हमारा पूरे स्विच का सिंबल। ये स्विच फर्स्ट फ्लोर पर होगा और ये स्विच सेकंड फ्लोर पर होगा। इसमें हम बल्ब को डायरेक्ट न्यूट्रल देते हैं यहाँ से, और स्विच को हमेशा फेज से कंट्रोल किया जाता है। स्विच में हम यहाँ से फेज दे देंगे और स्टेयरकेस वायरिंग में इसका दोनों टर्मिनल ऊपर का शार्ट किया हुआ रहता है और नीचे का दोनों टर्मिनल शार्ट किया हुआ रहता है। अब हम इसको यहाँ से बीच वाले टर्मिनल से फेज दे देते हैं बल्ब। अब इस केस में एक टर्मिनल हमेशा ऑन रहता है स्विच का, एक टर्मिनल ऑफ और एक टर्मिनल ऑन। यदि हम नीचे से जा रहे हैं ऊपर, ये टर्मिनल ऑन है और ये भी ऊपर है। यदि जो दोनों टर्मिनल ऊपर होगा तो यहाँ से फेज की सर्किट पूरी हो जाएगी और बल्ब हमारा ग्लो करेगा। यदि हम फिर ऊपर से नीचे आना चाहते हैं तो यहाँ जाएंगे तो ऊपर पहुँचने के बाद इसको ऑफ कर देंगे तो ये यहाँ से हमारा बल्ब बुझ जाएगा। अब फिर हम जब ऊपर से नीचे आना चाहते हैं या तो नीचे से ऊपर जाना चाहते हैं, यदि दूसरा कोई व्यक्ति नीचे से ऊपर जाना चाहता है तो ये स्विच इस साइड पर ऑन करेगा और बल्ब जल जाएगा। जब यह आदमी छत पर पहुंच गया या सेकंड फ्लोर पर पहुंचेगा तो यहाँ जाकर इसको ऊपर कर देगा स्विच, ये बल्ब ऑफ हो जाएगा। यदि दूसरा आदमी फिर ऊपर से नीचे आना चाहता है तो इसको नीचे करेगा और ये बल्ब जल जाएगा। फिर जब वह नीचे आ गया तो इसको यहाँ से फिर स्विच को ऊपर करेगा और ये बल्ब ऑफ हो जाएगा। इस तरह से यह बल्ब दोनों केस में ऑन और ऑफ किया जाता है। इसी तरह से ऑन और ऑफ किया जा सकता है।